जो सिंहद्वार में कुछ दरारें पड़ रही थी, तो हमने पूर्व में शासन को और पुरातत्व विभाग को इस संदर्भ में पत्र लिखा था और उन्होंने इसका अध्ययन किया। वहाँ पर ग्लास की उन्होंने स्ट्रिप भी लगाई थी और उनका आकलन किया उन्होंने कि जो दरारें हैं वो कितनी घट बढ़ रही हैं, लेकिन उसमें किसी प्रकार का परिवर्तन देखने को नहीं मिला है। उसके बावजूद एएसआई की ओर से जो दरारें थी उनको भरने का उन्होंने ट्रीटमेंट किया है और उसका निरंतर अध्ययन भी किया जा रहा है।